السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ڈاکٹر تجمل صاحب, ڈاکٹر یوسف اعظم صاحب, متین صاحب, فاضل حسین پرویز صاحب, یہاں پر تشریف فرما بزرگوں, دوستو, بس میں ڈاکٹر تجمل صاحب سے, ڈاکٹر یوسف اعظم صاحب سے سننے کے لیے یہاں حاضر ہوا ہوں, اور چھوٹے سے ہمارے تجربات, بیدر میں کچھ کوششیں ہوئی تعلیم کے میدان میں, اس دوران جو بھی محسوس ہوا ہے چند گزارشات آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہوں گا. یقیناً تعلیم کے ذریعے ہی بڑی تبدیلی لائی جا سکتی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد تقریباً 600 سال میں جو برائیاں پھیل گئی تھی, جہالت کا دور دورہ تھا اس وقت, بے شمار برائیاں تھیں, ان گنت برائیاں تھیں. اس وقت پہلی وحی نازل ہوئی اور وہ تھی اقرا, پڑھنے کی. یعنی ابھی بھی بے شمار برائیاں جو ہیں, آج اس کا حل ایک ہی ہے, پڑھنا ہے, تعلیم کی طرف توجہ دینا ہے. اور میرا ماننا ہے کم وقت میں, کم خرچ میں, کم محنت میں اگر تبدیلی لائی جا سکتی ہے تو وہ تعلیم کے ذریعے لائی جا سکتی ہے. آج کے حالات سے آپ لوگ سب واقف ہیں, حالات کا رونا روتے بیٹھنے کے بجائے کچھ عملاً کام ہم کر سکتے ہیں, جس کا متین صاحب بھی ذکر کیے. ابھی آج کی نیوز ہے شاید یہ کہ آپ کی تہذیب, آپ کی تاریخ کو مٹانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہا ہے, کوئی کسر نہیں چھوڑ رہا ہے. اورنگ آباد کا نام ابھی جو ہے اطلاع جیسا ملی ہے سمباجی نگر بن گیا ہے, عثمان آباد کا نام دھارا شیو رکھا گیا ہے, یہ آج کی نیوز ہے. اور یہ 90 سال سے جو پلاننگ ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے کا ٹائم آ گیا ہے. آپ کی تہذیب کو مٹانا اصل ٹارگیٹ ہے, نیو ایجوکیشن پالیسی کے نام پہ یا اور 50 طریقے سے وہ لگے ہوئے ہیں. کرناٹکا میں ایشو بنا اسکارف کا, ہماری بیٹیوں کے سر کا کپڑے کی چادر کی طرف نظر ہے. اگر ہم توجہ نہ دیں, ہماری غفلتیں ایسی رہیں تو ہماری ٹوپی اور داڑھی کا بھی نمبر آ سکتا ہے, اللہ نہ کرے. اس طرف توجہ دینا ہے. تو میرا ماننا ہے آج ہماری ذمہ داری ہے نسل کی حفاظت اور تہذیب کی حفاظت. وہی قومیں زندہ رہنے کا حق رکھتی ہیں جو اپنی نسل کی حفاظت کرتی ہیں اور اپنی تہذیب کی حفاظت کرتی ہیں. میں اکثر ذکر کر رہا ہوں, اسکارف کے لیے اعتراض آیا تھا, کون زبردستی کر رہا ہے ہماری بیٹیوں کو لیگنس پہننے کے لیے. نانا دادا نصیحت کرنے کے موقف میں نہیں ہیں کہ بیٹا یہ کپڑے پہننے کے لیے ہیں, چپکانے کے لیے نہیں. کون جو ہے اس پہ تقریر کر رہا ہے, کون سے ذمہ داران اصلاح معاشرہ کے اس پر گفتگو کر رہے ہیں, کون فکر کر رہے ہیں, یہ دور دور تک محسوس نہیں ہو رہا. یہ ہم اپنی تہذیب کو خود تباہ کر رہے ہیں اور انتظار بھی کر رہے ہیں کہ آؤ ہم کو بگاڑو. کون بول رہا ہے ہمارے نوجوانوں کو کہ بیٹا یہ پینٹ پھاڑ کر پہنو. کون زبردستی کر رہا ہے پینٹ پھاڑ کر پہنو. میں نوجوان کو بلا کر پوچھتا ہوں, محبت سے بولتا ہوں, بیٹا کیا نام ہے, خیر خیریت کے بعد پوچھتا ہوں کہ بیٹا یہ پینٹ آپ کا پھٹا ہوا ہے, کیا آپ کے ممی ڈیڈی ابا امی خوش ہیں,
तो 99% बोलते हैं खुश नहीं है। तो मैं बड़ी मोहब्बत से बोलता हूँ, बेटा अब्बा अम्मी खुश नहीं हैं तो अल्लाह भी खुश नहीं है। फिर ये भी पूछ लेता हूँ, बेटा कपड़ा फट जाए तो सी कर पहनना सुन्नत है, अच्छे कपड़े को फाड़ कर पहनना सुन्नत के साथ बगावत है? तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ नौजवान से, बेटा इसको जला दो, किसी को देने की भी ज़रूरत नहीं है, जला दो, वादा करो मेरे से। फ्लाइट में भी बैठा है बाजुक, तो पूछते पूछते पूछ लेता हूँ और ये बातें बोलता हूँ, वादा लेता हूँ कि मैं ज़िंदगी भर नहीं पहनूँगा और पूरी ज़िंदगी दूसरों को देखूँगा तो इतनी बात करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा और रोकने की कोशिश करूँगा। हमारे नौजवान अजीब व गरीब बाल बनाकर घूम रहे हैं, पता नहीं कहाँ से आ गया है, घर में कोई जो है उसको नहीं बोल रहा। मैं नौजवान को बुला के पूछता हूँ, बेटा इससे आपके अम्मी अब्बा खुश हैं? तो 99% बोलते हैं खुश नहीं हैं। तो मैं बताता हूँ, अम्मी अब्बा खुश नहीं हैं तो बेटा अल्लाह भी खुश नहीं है। 24 घंटे शैतान को खुश करके तुम तरक्की कैसे करेंगे? इसके तरफ भी पता नहीं इस्लाह माशरा के लोग क्या कर रहे हैं, इस पर गौर करना चाहिए। ऐसी बेशुमार मसाइल हैं। एक मरतबा हमारी कुछ स्टूडेंट्स हॉस्टल की मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर बहुत दिन हुआ हम शॉपिंग करने जाने के लिए, तो ठीक है बताया, वार्डन को इशारा कर दिया कि ठीक है इनको शॉपिंग के लिए लेके जाओ साथ में। तो हमारी बेटियां वो तेज़ी से हॉस्टल में चली गई और 5-7 मिनट में आ गई, 7-8 के 7-8 पूरे के पूरे शॉपिंग करने जा रहे हैं तो लिपस्टिक लगा के आ गए। मैं हैरान हो गया, पूछा बेटा ये आप शॉपिंग के लिए जा रहे हैं तो क्या ये लगाने से ऑटो वाला किराया कम लेगा? हाँ नहीं सर ऐसी बात नहीं है। मैं पूछा क्या इसमें कोई बरकत होगी? नहीं नहीं सर ऐसी कोई बात नहीं है। तो मैं बहुत ही नरमी के साथ बोला, बेटा ये आपकी गलती नहीं, आप बड़ों को ऐसा ही देखे हैं। देखिए हम अपनी तहजीब को, ख़ुद हम अपनी तहजीब की हिफाजत की बात नहीं कर रहे हैं, ज़रा सा भी एहसास नहीं कर रहे, ज़रा सा भी एहसास नहीं कर रहे, तो इस तरफ हमको तवज्जो देना है। मौजूदा हालात में तहजीब की हिफाजत और नस्ल की हिफाजत, आज नौजवान बच्चे मोबाइल का शिकार, पूरा तर्ज ज़िंदगी बिगड़ गया है, तर्ज ज़िंदगी बिगड़ गया है। 11 बजे तक सो रहे हैं, रात में 3 बजे घरों को वापस आ रहे हैं, सब बेबस हैं, कोई बोलने वाला नहीं। हम एक पूरे हालात को नहीं सुधार नहीं सकते, एक बच्चे को तो रोक सकते हैं, ख़ानदान के एक भाई भतीजे को, पड़ोस के एक बच्चे को बोल सकते हैं बेटा ये गुटखा नहीं खाना चाहिए, ये गुटखा नहीं खाना चाहिए, ऐसे हालात नहीं होना चाहिए। अजीब व गरीब हालात हैं, पूरी सेहत बर्बाद हो रही। और अभी जंक फूड के सिलसिले में भी हम गौर करें, जनाब वाजिद साहब यहाँ पे हैं, नस्ल की नस्ल अजीब व गरीब किस्म की ग़िज़ा पैक्ड फूड खा के सेहत ख़राब हो रही। हम देख रहे हैं हमारे माशरे में रात में 11 बजे माफ़ करना, बड़ा अफसोस होता है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं, शेरवान निकाल के रात में 11 बजे शादी खाने में जा रहे हैं माफ़ी चाहते हुए। मुझे तो देख के शर्म आती है, ये घटिया हरकत और कोई बोलने वाला नहीं। 11 बजे जमा हो रहे हैं, 2:30-3 बजे तक वहाँ पर रह रहे हैं, वो कौम कैसा तरक्की कर सकती है? सुन्नत है जिसको मेरी सुन्नत कहा गया निकाह, और हदीस का मफहूम है बेहतरीन निकाह वो है जिसमें कम खर्च हो। आप सब जानते हैं बेहतरीन का अपोजिट बदतरीन, कम खर्च का अपोजिट ज़्यादा खर्च, तो क्या बोलेंगे इसको? बदतरीन निकाह वो है जिसमें ज़्यादा खर्च हो, उसमें जाने वाला, मुस्कराने वाला, खाने वाला, मुबारकबाद देने वाला भी गुनाहगार, खाने वाला भी गुनाहगार, इसका तो एहसास ही ख़त्म हो गया। 20% कौम का सरमाया नस्ल की शादियों के लिए लगाया, नौजवान यहाँ से गया सऊदी को, 3 बहनों की शादी, फिर अपनी शादी, बेटियों की शादी, बेटों की शादी, क्यों पैदा हुई मियाँ? शादियों के लिए। पूछा गया नौजवान को क्यों ऐसे हालात हैं, क्या बताऊँ, जब ग्रेजुएशन में था तो बड़ी आपा की शादी हुई,
और पेंशन के पैसे ख़त्म हो गए। फिर और कुछ पढ़ना चाह रहा था, कारोबार करना चाह रहा था, छोटी बहन की शादी हो गई, घर बिक गया और मैं ऑटो चला रहा हूँ। खाना जाकर वहाँ पे, वो रोशनी, वो चमक धमक, रोंगटे खड़े नहीं होते, शर्म नहीं आती? इसके ऊपर तवज्जो देना चाहिए। और क्या कर सकते हैं हम अपने लिए, होम के लिए, होम के कंट्रीब्यूशन के लिए? तबसरे करेंगे, व्हाट्सएप फॉरवर्ड करेंगे, बस व्हाट्सएप कर बैठ गए, तबसरे शुरू। एक नॉर्थ इंडिया में थोड़ा ज़्यादा है, माफ़ी चाहता हूँ, बैठ के तबसरे कर रहे हैं, एक किस्सा सुनाए तो दूसरा किस्सा, तीसरा, आखिर में होम में इत्तेहाद नहीं है बल्कि उड़ गए। फिर 15 दिन के बाद बैठ गए तो ये किस्से कहानियाँ। अमल शुरू करना है, इकदाम, पहला कदम रखना है एहसास के साथ, तब जाके तब्दीली आएगी। पूरे बच्चों को, पूरे इंडिया के बच्चों को नहीं पढ़ा सकते, एक बच्चे को एक बैग दिला दो, एक बच्चे को हिम्मत दिला दो, अपने बेटे के साथ दूसरे बच्चे के लिए कर दो। वो कौम तरक्की नहीं कर सकती जो अपनी औलाद की तालीम से ज़्यादा उसकी शादियों पे खर्च कर देती है। ये चीज़ों पे तवज्जो देना है। अब हमारे करने के जो काम हैं, हमारे मसाजिद को सही मानों में मुसलमानों के मरकज़ बनना चाहिए, तालीम के साथ सेहत पे तवज्जो देना चाहिए। अब हमारे मसाजिद यकीनन इबादत के सेंटर हैं, दावत के सेंटर भी बने, चैरिटी के सेंटर बने, वहाँ पे खिदमत खल्क के काम हो। छोटी सी कोशिश हम करें, स्लम एरिया में जाकर 11 मसाजिद का एक क्लस्टर बना के रोज़ मगरिब के बाद वहाँ पे इत्तला करके कुछ लोगों को जोड़कर बैठे, उनको पूछे कि भाई इस इलाके के मसाइल क्या हैं, इस इलाके के मसाइल क्या हैं, मालूमात करने की कोशिश करें, क्या तकलीफ़ है, क्या बुराइयां हैं, क्या मसाइल हैं, पूछकर लिस्ट बनाना शुरू करें। एक स्लम इलाके में 11 मसाजिद हैं तो 11 जगह बातचीत करें। तो वहाँ पर हालात ऐसे हैं कि हमारी माएँ बहनें भीख मांगने पे मजबूर हैं, अजीब हालात हैं। और वो संघ यानी फाइनेंस लेते हैं, वो ग्रुप्स होते हैं 20-20 के, 5-5 के, 10-10 के ग्रुप हैं, फाइनेंस पे पैसा लेते हैं और तखारीब चल रहे हैं। और जब वो दबाव होता है वो सबकी गारंटी के साथ, तब फिर फाइनेंस लेते हैं, फिर मांगने पे मजबूर हो जा रहे हैं हमारे नौजवान। फिर मैं मालूम करा कि और क्या मसाइल हैं, तो नौजवान फारिग हैं, 400 रुपये कमाता है, 200 रुपये खाने और पीने में खर्च कर देता है, गुटखा खाने और दीगर चीज़ों में खर्च करता है, 200 रुपये घर को लेकर आता है, 5-7 साल 8 साल के बाद बीमार हो जाता है, वो घर पे बोझ बन जा रहा है, ख़ानदान पे बोझ बन रहा है, ख़वातीन बाहर निकल के हाथ फैलाने पे मजबूर हो जा रहे हैं। इस पर हमको तवज्जो देना, एक बच्चे का गुटखा छुड़ाइए, तबसरे करते बैठने के बजाय, मायूस होने के बजाय एक बच्चे का गुटखा छुड़ाइए, एक बच्चे को जो है समझाइए माँ बाप का अदब करना, और लाइफ स्टाइल को ठीक करने के लिए कोशिशें करें। एक हम में से हर एक 5 बरादरान वतन से ताल्लुकात को बेहतर करना, 5:1 हम देने वाले बनना, हम उनकी फ़िक्र करना, उनको सपोर्ट करने वाले बनना। यकीन कीजिए हम ज़रा देने वाले बने ना, पूरी दुनिया लाइन में ठहरने तैयार। भाईचारे की मोहब्बत को बढ़ाने के लिए हम आगे बढ़ना, हम अकड़ रहे, हम उनको रफ़ लैंग्वेज से बोल रहे हैं। बीदर में छोटी सी कोशिश हुई, बसवा जयंती और ईद एक ही दिन थी, तो बसवा जयंती कमेटी को मैं फ़ोन करके बोला कि आप मीटिंग जब रखते हैं तो मैं आना चाह रहा हूँ। बुलाए मुझे, इफ्तार करके नमाज़ पढ़ के तेज़ी से गया तो लोग सारे इंतज़ार कर रहे थे। बोला हम जो है आपको पुराने शहर में आपकी रैली आती है तो हम वेलकम करेंगे, हम आपको शीर खुरमा देंगे, मिठाई घरों तक पहुंचा दिए, हम 2000 पैकेट की मिठाई दुकानों पे ले जा के दिए, फिर तकरीबन 3000 शीर खुरमे के
पाकिट बड़े हाइजेनिक सलीके के साथ, टिश्यू पेपर वगैरह के साथ जो है आने वाली रैली को जो है दिए, और मामला हम ऐसा ऐसा करना चाह रहे हैं। ज़ाहिर है खुश हुए। तो मैं फिर दूसरे दिन फ़ोन करके बोला, ईदगाह में आप लोग तशरीफ़ लाइए, ईदगाह में तशरीफ़ लाइए। वो लोग आके टेंट लगा के ईदगाह के पास मुलाकात करे, वो मिठाई लेके पहुँच गए ईदगाह के। ऐसा माहौल होता था हमेशा कि वो जब आते थे गावन चौक से टर्न करते थे तो अजीब खौफ दहशत का माहौल होता था। दूर ठहर के हमारे लोग देखते थे और औंटते रहते थे। ज़रा हम आगे बढ़े, थोड़ा सा मोहब्बत से बात करें, सारे मुसलमान उनके साथ में मिक्स हो गए और एक ऐसा प्यार मोहब्बत का माहौल बन गया, माशाल्लाह तारीख बन रही। थोड़ा आगे बढ़कर हम उनकी खिदमत करेंगे, हमारे मस्जिद में बुलाकर हमारे ब्रादरान वतन के बेटे बेटियों को, बल्कि मैं तो मस्जिद का अगर ऊपर का हिस्सा खाली है तो वहाँ पे सेल्फ स्टडी का सेंटर बनाओ। देवबंद में मैं जाकर वहाँ पे रिक्वेस्ट करके आया हूँ, देवबंद में वक्फ दारुल उलूम वक्फ के ज़िम्मेदार जो है उनसे रिक्वेस्ट करके आया हूँ, ये देवबंद शहर के गैर मुस्लिम को बुला के वहाँ पर बुलाकर AICU शुरू करो, और वो बच्चा अपनी शनाख्त के साथ आए, अपनी शनाख्त के साथ आए और वहाँ पे पढ़ के जाए, उसकी मैथमेटिक्स और लैंग्वेज को ठीक करके, उसको उसके एकेडमिक को ठीक करके भेजो, उसकी ज़िंदगी में चेंज आएगा। पूरे देवबंद को मैसेज, देवबंद के लोग तो जानते हैं कि ये लोग पीसफुल हैं, और उसको बिगड़ने ना दें, उसके लिए प्यार मोहब्बत की छोटी सी कोशिश कर रहे हैं हम, कोई बहादुरी नहीं कर रहे, छोटी सी कोशिश कर रहे हैं। एक बच्ची को, प्रीति को, एक बच्ची को जब एडमिशन के लिए आई थी, वेलकम बेटा, ज़रा मुस्कुरा के बात करा, हमारी बच्चियों को बताया कि ज़रा ख्याल रखना, माशाल्लाह वो सिर्फ देखने के लिए आई थी, एडमिशन लेने के लिए नहीं आई थी, देखने के लिए आई थी। और वो पुराने हमारी बिल्डिंग, प्लास्टर नहीं, गली में अजीब व गरीब बिल्डिंग में, वो लिख मैं 3 दिन देखूँगी। तो 3 दिन तक हमारी बेटियाँ जो है माशाल्लाह ऐसा प्यार मोहब्बत दिए, उसको वो एडमिशन कर ली। वो मराठी है, मराठी बोलने वाली है, उसको फादर पूछे 3 दिन के बाद, कैसा है, क्या ख्याल है? अरे ये तो मेरी नानी के घर का तरह है, मैं तो यहीं एडमिशन लूँगी। एडमिशन ली और माशाल्लाह आज MD है, गायनेकोलॉजिस्ट है, MBBS सीट मिली, उसके फादर BGP के ZP के अध्यक्ष। अब वो फंक्शन रखे, कहाँ पड़ी बच्ची? अरे वहाँ पड़ी, वहाँ कैसा पड़ी? वो गली में कैसा पड़ी? अरे भाई पड़ी ना, एक के बाद दो दीगर आते गए। आज 40% ब्रादरान वतन अपने बेटे बेटियों को रस्ते में 25 कॉलेज छोड़ के शाहीन में भेज रहे हैं। हम कोई ज़्यादा बहादुरी नहीं करें, हम थोड़ा सा काम करें। हमारे ब्रादरान वतन की बहनें इंतज़ार करती हैं, 6th से 7th में बच्ची जा रही तो फिक्र होती है, फितरी बात है, 9th में जाती है तो फिक्र बॉडी, और 10th के में इंतज़ार होता है कि कब 10th पास करेगी, कब हम शाहीन में एडमिशन करा के बेफिक्र हो जाएंगे। ये अपना ख्याल रखना शुरू करेगी, इसमें ठहराव आएगा, ये हमारी इज्जत करेगी और बेफिक्र हो जाएंगे, बेफिक्र। शाहीन के माहौल से इतना पुरुमीद है वो कि हमारी बेटी वहाँ रहेंगी तो हमारी इज्जत करेगी और वो बेफिक्र। वरना ऐसा हाल था कि बेटी जब जूनियर कॉलेज में जाती है तो 4 लोगों को, ख़ानदान के नौजवानों को बोल के रखना पड़ता था, ज़रा नज़र रखते जाओ, बिल्कुल बेफिक्र। और वही प्रीति जिसका मैं जिक्र कर रहा था, ये लॉकडाउन में एक पॉजिटिव मुस्लिम लेडी की सीजरिंग करके ख़ुद क्वारंटाइन हो गई थी और मुझे फ़ोन करके बोली, सर मैं ऐसा ऐसा करी, मतलब वाह बहादुर बच्ची है हमारी। देखिए वो भी काम करने तैयार हैं, हमारे पास भी, हम बिल्कुल साफ दिल हैं, थोड़ा 2 कदम आगे जाके ये करने की बातें, मौजूदा हालात में करने की जो बातें हैं उसका मैं जिक्र कर रहा हूँ। हम 1:5 का फार्मूला इख्तियार करेंगे इंशाल्लाह। तो इस तरह से तालीम के ज़रिए, तहजीब की हिफाजत के ज़रिए तब्दीली ला सकते हैं। मसाजिद को सही मानों में मराकज बनाना है, जैसा मैं जिक्र कर रहा था, वहाँ पे हमारी ख्वातीन जो है वो संग से इंटरेस्ट से पैसा लेने के आदि हो गए हैं, बच्चे गुटखा और शराब के आदि हो गए हैं, बेहरा रवी बढ़ गई है, ये मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल की वजह से, ये को एजुकेशन के ताल्लुक से कुछ लोग झूठ बोलते हैं, नहीं वो डिपेंड करता है वगैरह वगैरह, बल्कि झूठ बोलते हैं, सरासर झूठ बोलते हैं। उस एज में नुकसान होता ही है को एजुकेशन से। मैं हमारे बेटियों से पूछते पूछते पूछ लेता हूँ, अब तक 4-5 साल में 4,000 स्टूडेंट से बात करा हूँ,
पूछते पूछते पूछ लेता हूँ, बेटा ये को एजुकेशन में की वजह से मुतासिर करने में, मुतासिर होने में, इम्प्रेस करने और इम्प्रेस होने में कितनी एनर्जी, फोकस, वक्त, ध्यान परसेंटेज वाइज वेस्ट हो जाता है। तो आप ये बात, मैं माँ और बेटी बाजुक वालिद बैठे हुए हैं, दोनों बुरखे में हैं, पूछते पूछते पूछ लेता हूँ उनको, कभी कोई ज़िंदगी में नहीं पूछा, मैं अब तक 4-5 हज़ार लोगों से ये बात करा हूँ, पूछा हूँ, पूछते पूछते पूछ लेता हूँ। तो आप अंदाज़ा लगाइए क्या जवाब आता होगा। इट इज़ 70%, बल्कि अब जो है ये इस साल से जो आ रहा है जवाब आ रहा है 80% सर, माँ की मौजूद में बेटी बोल रही है। और ये 4-5 साल पहले तक जो है 70% का एवरेज आता था। इतनी एनर्जी ज़ाय होने के बाद बाकी क्या रह जाएगा कॉम्पिटिशन के लिए, कॉम्पिटिशन के लिए बाकी क्या रह जाएगा? अजीब बात है, हम जो है ध्यान नहीं दे रहे। अभी तो बच्ची है ना, अभी तो बच्ची है, उसको कपड़े चिपका रहे हैं, फाड़ के पहना रहे हैं, इधर से कट कर दे रहे हैं, उधर से कट कर दे रहे हैं, बालों की ये हालत है, वो हालत, अभी तो बच्ची है। और हालत ये है, लोग बेहिसी का इस दर्जा जो है मुजाहरा कर रहे हैं। बेटी थोड़ी है, बेटा है, क्या होता, क्या होता बेटा है, ये अल्फाज जो है हिम्मत अफजाई के लिए बोल रहे हैं बच्चे की, उस पर तवज्जो देना चाहिए। पुराने शहर में इंस्टीट्यूशन वाले, जैसा कि मुझे इत्तला है, बॉयज़ के सेक्शन बंद कर दे रहे हैं, अपनी इज्जत बचाने के लिए सिर्फ गर्ल्स को पढ़ा लेके खामोश हो जा रहे हैं। अगर ये सिलसिला चलता रहा तो आइंदा ज़्यादा वक्त नहीं लगता। यस, मेरी गुफ्तगू, हाँ आप तायद कर रहे हैं, शायद हाथ उठा रहे हैं, मैं समझ रहा था सवाल कर रहे हैं। तो बहल अगर ये सिलसिला 5-10 साल 15 साल की बात है, ये सिलसिला चला तो ख़ानदानी निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा, तबाही की तरफ, ख़ानदानी निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा, अजीब व गरीब हालात हो जाएंगे, बेरारवी बढ़ जाएगी, बिल्कुल फितरत के ख़िलाफ़ जो है सिलसिला बढ़ जाएगा। गुलबर्गा यूनिवर्सिटी में गोल्ड मेडल के जो है जब लिस्ट देखा मैं, 65% गर्ल्स हैं, 35% बॉयज़ हैं। अब मेरे पास शाहीन में रिज़ल्ट आया तो लोग ताजुब से करते हैं, बॉयज़ भी पढ़ते हैं क्या आप पास? बॉयज़ आर परफॉर्मिंग बेटर दैन गर्ल्स इन शाहीन। कल्चर दो, डिसिप्लिन दो, बॉयज़ में ज़्यादा सलाहियत है, ज़्यादा सलाहियत है। डॉक्टर वहाँ पे आई थी हमारे पास, एक बच्ची लेक्चर दे रही थी, बॉयज़ भी बैठे हुए हैं, गर्ल्स भी बैठे हुए हैं, उन्हें बोली पहली मरतबा किसी इंस्टीट्यूशन में मैं इतने सारे बॉयज़ देखी, इतने सारे बॉयज़ देखी। लोग सुनकर ताजुब करते हैं, बॉयज़ भी परफॉर्म कर रहे हैं, बॉयज़ भी पढ़ रहे हैं। देखिए बॉयज़ के पास एबिलिटी कम होती है, सिर्फ ये डिस्ट्रैक्शन है। बेटियों को एहसास है इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारना है तो पढ़ना है, रिस्पेक्ट की ज़िंदगी गुजारना है तो पढ़ना है। काश कि ये एहसास हमारे बेटों में भी आ जाए। देखिए अब तबसरे करने का वक्त ख़त्म, अमल शुरू करना है, अमल शुरू करना है। कैसा अमल करेंगे? आज से निकाह की दावत में शिरकत का बायकॉट करके उठना है यहाँ से। अपने मातहतीन को कोशिश जवाब दें उनके लिए हैं आप, अपने अपने मातहतीन के लिए, नहीं साहब वो बुरा मानेंगे, हकीकत है ये सरासर झूठ। किसी के पास टाइम नहीं है आपसे बुरा मानने के लिए, माफ़ करना, झूठ बोल रहे हैं आप। मैं 20 साल से निकाह की दावत में नहीं गया, कोई भी बुरा नहीं मान रहा मेरे को, कोई भी नाराज़ नहीं है मेरे से। मेरे सगे भाई भी अगर गलती करके निकाह के दिन मजबूर होके पता नहीं क्या क्या दबाव में कर लिए, निकाह की दावत में नहीं गया। मेरे बेटे के 2 निकाह हुए बस 5-6 महीने में हुए, बेटे की जो है कंडीशन के साथ बोल दिया मैं हमारे समधी को, आपके घर में उतना ही पकेगा जितना रोज़ पकता है। बोले कैसा करना, वो रिश्तेदार आएंगे, उनसे पूछा आप अकेले रिश्तेदार हैं क्या, आपके रिश्तेदारों के बीदर में? नहीं नहीं बहुत हैं, हमारा ख़ानदान बड़ा है, तो सब जगह खान देना, आप पास ही जमा होना क्या ज़रूरी है? मान लिए, एग्रीड। फिर बाद में ख्याल आया मैं, वो भी क्यों पकाते हैं, उसी प्रेशर कुकर में क्यों पकाते हैं? आप जितने मेहमान हैं लेके आ जाओ हमारे पास, हॉस्टल में 5,000 बच्चे हैं और बन जाएगा, हम साथ में खाएंगे। यस एग्रीड। आकर वलीमे में निकाह के दिन शेरवान में जो है हाथ डाल के कील निकाल के बताने की कोशिश करेंगे, देखो मैं लाग करके आया हूँ, आप जैसा बोले वैसे ही करो। आप यकीन कर लीजिए, झूठ बोलना ज़रूरी नहीं है,
क्यों बोलूँगा मैं बिला वजह, 10:30 बजे निकाह के दिन मैं अपने बेडरूम में था, 10:30 बजे। अफसोस, मुझे तो शर्म आती है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं, चमक धमक अटेंड नहीं करता मैं, कभी इत्तेफाकन गया था, जैसे ही रोशनी आती है शर्म आती है मुझे, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। बुरा नहीं लगता? अगर बुरा नहीं लगता तो फिर से गौर करना शुरू कीजिए, बुरा लगना चाहिए, बुरा लगना चाहिए। सुन्नत का मजाक हो रहा, मेरी सुन्नत कहा गया है, एक नेक अमल जहाँ से ज़िंदगी शुरू होती है उसको इस दर्जा जो है उसको बदनाम करते हैं। बहल, मैं शायद दिल की भड़ासी उतार रहा हूँ, आप लोग ज़्यादा जानने वाले हैं, प्लीज़ प्लीज़ फैसले कीजिए। तबसरे तकारीर से व्हाट्सएप फॉरवर्ड करने से कुछ नहीं होने वाला है, मुख्तलिफ़ किस्म के तकारीर को ख़त्म करना है। मुझे बड़ा अफसोस हुआ एक मरतबा, कोई साहब बताए मेरे पास आके बैठ के, अरे फलां मौलाना जो है अपने बेटे का इंगेजमेंट फंक्शन हाल लेके रखे हैं। मैं फ़ोन उठा के बोला, मौलाना ये हादसा कैसा हो रहा? हादसा है। मतलब मुझे तो शर्म आ रही, मौलाना पसंदला बोर्ड बोल रहा है निकाह के दिन की दावत मत करो और हम इंगेजमेंट में जा रहे हैं। इंगेजमेंट पता नहीं कहाँ से आ गया, ये इंगेजमेंट कहाँ से आ गया, कब आ गया, कैसे आ गया, कैसा फैल गया, इस पर तवज्जो देना है। बल्कि हमको गौर करना चाहिए, गैर शरई तखारीब की लिस्ट बनाकर उस पर अमल करने की कोशिश करना है। हम इन चीज़ों के अलावा और भी कुछ चीज़ें हैं, कई चीज़ें हैं, इन चीज़ों को नज़रअंदाज करके अपना मुस्तकबिल को ठीक कर सकते हैं। मैं जो दो चार बातें यहाँ करा, इसको ओवरलुक करने का टाइम है ये? अरे आपकी तहजीब को बिगाड़ने के लिए तो तैयार हैं, आपकी मईशत को बिगाड़ने के लिए तैयार हैं। कौमों की ज़िंदगी में वक्त से मुराद 30 साल, 40 साल, 50 साल को वक्त बोलते हैं हम। कल की नहीं, परसों की नहीं, थोड़ा वक्त हमको देना पड़ेगा। एक वक्त के बाद अच्छाई फैले, उसके लिए कुछ करना पड़ेगा, उसके लिए कुछ करना पड़ेगा। नस्ल के फ्यूचर को, हमारे मासूम बच्चे जो अब 3rd 4th में हैं, उनसे 25 साल के बाद पूछा जाएगा बहादुरी की निशानी, एक मिसाल दो, तो वो जय भीम बोलेगा, जय भीम भी नहीं बोलेगा, जय बजरंग बली बोलेगा। उसको दूसरी तमाम चीज़ें भुला दी जाएंगी। खुले आम आपकी तारीख को सरे से निकाल दे रहे हैं, ज़री भी झिझक नहीं है, और पूरी मुस्लिम तारीख को हटाकर तारीख बना रहे हैं। 800 साल की तारीख को बाजू को रख के तारीख लिखी जा रही है। टीपू सुल्तान का जिक्र हटा दिए 9th स्टैंडर्ड की किताब में कर्नाटक की। हमारे लिंगायत भाई भी परेशान हैं, लिंगायत BJP की बैकबोन परेशान हैं। बसवेश्वर की तारीख को तोड़ मरोड़ के पेश कर रहे हैं। स्ट्राइक मीटिंग हुई, मंदिर में मीटिंग हुई, वहाँ के पूरे जिम्मेदार स्वामी हजरात जमा हुए थे, मुझे भी बुलाए जाके बैठा, मैं अकेले था, स्वामियों के साथ बैठा, बात करा। वो लोग महसूस करके बोल रहे हैं, लिंगायत धर्म एकता की बात करता है, मसावात की बात करता है, तो मसावात की बात करने वाला ही नहीं होना, क्यों भाई बिला वजह? सब छोड़ के वो महात्मा बेश्वर BJP की बैकबोन, 90% 95% लिंगायत BJP के सपोर्टर हैं, सबको पता है, लेकिन मसावात की बात नहीं करना, उनकी बात करना, उनके मन की बात करना। तो अब हमको जो है अपने गिरबान में मुँह डाल के सोच के फ्यूचर को तैयार करना है, वक्त देना है, अमल शुरू करना है। तकारीर तबसरों से काम नहीं होता, एक बच्चे से, अपने घर से अपनी पूरी ताकत जो है नस्ल की हिफाजत, तहजीब की हिफाजत में लगाना है। मुझे खुशी है कि मैं डॉक्टर तजमुल साहब की तकरीर भी सुनने का मौका मिलेगा, आप तमाम हजरात से गुफ्तगू का मौका मिला। आप दुआ फरमाइए, कुछ काम हम कर रहे हैं, नस्ल को कुछ कंट्रीब्यूट करने की भी आदत डालना है, नस्ल को कुछ कंट्रीब्यूट करने की भी आदत डालना है।
तो हम छोटे बच्चों को अच्छाई की तरफ रागिब करना है। छोटे बच्चे के ज़रिए, घर के बच्चे के ज़रिए 1 रुपया सदका डब्बे में डालने की आदत कराइए, 1 रुपया। अच्छा, वो बर्थडे पता नहीं शायद कम हो रहा है, बोल रहे हैं आप, पता नहीं कहाँ से आ गया, उसके तरफ कोई बर्थडे का नाम ले रहा है ख़ानदान में, तो उसको जाकर समझाना चाहिए। पहले गैर तमाम गैर शरी तकारीब फजूलियात से नस्ल को बचाते हुए, अपनी तहजीब को बचाते हुए हम आगे बढ़ें। अल्लाह करे कि जो आज फिक्र हम सबको है, सीधे सीधे जनोसाइड की बात हो रही है। तबसरे में हम 5 लोग बैठ के कल बैठे थे बीदर में, बोल रहे हैं ऐसा प्लान है उनका, ऐसा प्लान है उनका, ऐसा प्लान है उनका, बोल रहे हैं हम अमल के लिए, कुछ तैयारी के लिए कोई भी इकदाम नहीं कर रहे, कोई भी इकदाम नहीं कर रहे। अपनी सेहत को ठीक करना, नस्ल को जो है तहजीब याफ्ता बनाना, हम दूसरों के लिए कारामत बनना, भाईचारगी को आम करना। मैं जिक्र करता हूँ अक्सर गवर्नमेंट के प्रोग्राम में, सामियों के सामने बोलता हूँ, हमारे मुल्क को आज ज़रूरत है इंडस्ट्रीज़ की, इंफ्रास्ट्रक्चर की, हाईवेज़ की, सबकी ज़रूरत है, लेकिन इन तमाम चीज़ों से ज़्यादा प्यार और मोहब्बत की ज़रूरत है, उसको हम आम करने की कोशिश करना है। बहुत बहुत शुक्रिया, दुआओं की दरख्वास्त, जज़ाकल्लाह।